वन रुपी क्लिनिक एक सामान्य लोगों के लिए मुंबई का जो है हमारे उनके लिए हमने एक रेलवे स्टेशन पे चालू किए हैं। मुंबई में दादर, कुर्ला, घाटकोपर, मुलुंड और वडाला स्टेशन पे ये अभी ऑपरेशनल है। 24/7 ये चालू है। और उसके पीछे मकसद यही है कि रेलवे एक्सीडेंट जो होते हैं उनको गोल्डन आवर्स में ट्रीटमेंट मिलना चाहिए और नॉर्मल जो पेशेंट्स है वो एरिया में रहते हैं या पैसेंजर्स है उनको अगर कोई फीवर है, कोई भी प्रॉब्लम है तो उनके लिए ओपीडी मिले। लाइन में खड़ा रहना पड़ता है, उनका लोड कम भी होता है, इसीलिए ये सेंटर्स भी और इमरजेंसी ट्रीटमेंट जो रेलवे प्रवासी है उनको अर्जेंट मिल जाती है। वन रुपी क्लिनिक में हम कंसल्टेशन करते हैं, जहाँ ईसीजी 300 में होता है, 500 में होता है, हमारे यहाँ 50 रुपीज़ में होता है। बिकॉज ऑफ 1 रुपी वी आर गेटिंग नंबर ऑफ पेशेंट्स डेली। अभी हमारे लास्ट 45 डेज का रिपोर्ट आया है, 10,000 पेशेंट आए हैं, उसमें से 1,500 लोगों ने ब्लड टेस्ट किया है हमारे पास, 300-400 लोगों ने सीटी स्कैन हमारा और सोनोग्राफी किया है। तो ये बहुत लोग आते हैं, तो बल्क में लोग आते हैं। जो ऑपरेशन मेरा हुआ उसमें हल्का सा जो ये था ट्यूमर जो निकला था उसमें हल्का सा कैंसर का डाउट पाया गया है। बस ट्रेन से उतरे, बैठा नहीं जा रहा था, वीकनेस काफ़ी था तो सीट के लिए बैठ गए और बहुत ही अच्छी हेल्प मिली मेरे को यहाँ पे। घाटकोपर स्टेशन पे एक कुछ डिलीवरी हुआ था, तो उसका पोस्ट डिलीवरी जो ट्रीटमेंट है, मैनेजमेंट, वो घाटकोपर हमारे सेंटर में हो गया। अगर मीडिया में आ ही रहे तो सलमान से थोड़ा मेरा हेल्प करवा दीजिए।